यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करें। धन्यवाद। आपका एक सब्सक्राइब मेरे बहुत सारी परेशानियों को दूर कर सकता है। सो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें प्लीज़। खांसी के घरेलू उपाय। खांस कर है बुरा हाल तो अपनाइए 9 घरेलू उपाय। खांसी में मिलेगी राहत और गले को आराम। खांसी की कई वजह होती हैं। खांसी होने पर व्यक्ति को काफ़ी तकलीफ का सामना करना पड़ता है। आप घरेलू उपाय के जरिए खांसी का इलाज ढूंढ रहे हैं तो हमारे द्वारा बताए हुए उपाय को आजमाएं। खांसी स्वास्थ्य से संबंधी एक आम समस्या है। कई बार यह अपने आप में समस्या ना होकर किसी अन्य समस्या का लक्षण मात्र होती है। बहुत ज़्यादा खांसी होने पर गले और पसलियों के साथ पेट में भी दर्द होने लगता है। आमतौर पर खांसी तब होती है जब कोई रुकावट या तकलीफ देने वाली समस्या आपके गले या ऊपरी श्वसन पथ में बाधा पहुंचाता है। ऐसे में होने पर दिमाग शरीर को खांसने के लिए संकेत देता है ताकि उस समस्या का वार किया जा सके। वायरल संक्रमण, जुकाम, फ्लू जैसी समस्याओं में खांसी होती है। इसके अलावा खांसी अस्थमा, टीबी और फेफड़ों के कैंसर जैसी बीमारियों का लक्षण भी होती है। धूम्रपान की वजह से भी खांसी की समस्या होती है। खांसी के लक्षण, जैसा कि हमने ऊपर बताया, कई बार खांसी अपने आप में किसी बीमारी का लक्षण होती है। इसके बावजूद खांसी के कुछ लक्षण होते हैं जो हम आपको बताने जा रहे हैं। गले में खराश, सीने में दर्द, सीने में कंजक्शन। खांसी होने पर क्या करें? आमतौर पर खांसी के लिए केमिस्ट से आसान से सिरप मिल जाती है। इसके अलावा आप काढ़ा आदि उपचार अपना कर भी खांसी की समस्या से निजात पा सकते हैं। हम आपको कुछ उपाय बताने जा रहे हैं, उनसे खांसी दूर की जा सकती है। खांसी रामबाण इलाज। हल्दी के आद्य गुणों के बारे में बड़े बुजुर्ग सदियों से बताते रहे हैं। ये एक बेहतरीन जड़ी बूटी है। यह सूखी खांसी के लिए एक बेहतरीन घरेलू उपाय है।